गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सुबह के आज चल स्वागत। और मैं नहा चुकी हूँ। नहा के जो पारे बनते हैं उनको मैं फ्राई कर रही हूँ। हालांकि ऐसे भी अच्छे लगते हैं, पर आप इनको फ्राई कर लो ना तो फिर चाय के साथ का बहुत टेस्ट होता है। तो ये हमारे यहाँ कालवा चौथ का जो हमारे यहाँ बनता है उसके लिए ये डिश इम्पोर्टेंट डिश है, तो ये जरूर बनता है। ये लोग जानते हैं, उनको पता है, नहीं जानते हैं तो ये है। ये चावल के आटे से और उड़द की, तो इनको मैं फ्राई कर ले रही हूँ। ऐसे भी खाने में अच्छा लगता है, अब इसे हल्का सा हल्का फ्राई कर लूँगी ना तो इनको चाय के साथ खाओ, बहुत टेस्टी लगता है। इतना कल काम हो रखा था कि मैंने इसकी रेसिपी नहीं आप लोगों के साथ शेयर कर पाई है। चलिए फिर किसी दिन बनाती हूँ तब आप लोगों के साथ इसकी शेयर करेंगे। खाने में तो बहुत, देखने में तो लाजवाब है, पर खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। और इनको चाय के साथ खाओ, मतलब मोमोज भी आएंगे पीछे। क्या इनको फ्राई हो रहे हैं, अब तो फ्राई हाई पे कर लो फिर खाओ। दोपहर के बज गए हैं 3 यार। और ओम भैया क्या खाया है? टफी खाई? हाँ। सच्ची में? बेटी तो नहीं खाई? देखिए हाय बोलो, हाय हाय बोलो। शेर देखना है? दूध गर्म हो गया और खांसी बच्चे फीवर आ गया है, सर्दी जुकाम बच्चों को मौसम चेंज हुआ है। और कुछ मेरी भी तबीयत नहीं ठीक है, लेट आज। ओले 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 चेयर लगा दूँ? ओले ओले बस। चलिए फिर आप लोग उस बाद मिलते हैं, दवा पिला दूँ, बहुत ज़्यादा खांसी हो रखी है। रात के बज गए हैं 8 और खाना बन चुका है। आज खाने में बना है, कल जो आवाज़ भी बैठ गई मेरी खाने में बन गया है दाल चावल, अरहर की दाल है, चावल है, सब्जी रखी थी जो है आलू की सब्जी है, सुबह जो थोड़ी सी बनाई थी। वैसे पनीर की सब्जी रखी हुई थी सब। तो खाने का मन नहीं कर रहा है, ऑयली चीज़ें पूड़ी उड़ी वगैरह, तो वही दाल चावल बनाया है। हालत हो गई है ख़राब, और इस टाइम जो है तो सर्दी जुकाम हो गया ना बच्चों को भी हो गया, मौसम चेंज हो रहा है उसकी वजह से। चलो फिर ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं और आप लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। खैर मैं तो उस टाइम अच्छी नहीं हूँ, थोड़ा सा कोल्ड का हो रखा है शायद। हमारी जितनी भी बहन उनको थोड़ी बहुत कुछ ना कुछ दिक्कत हुई होगी, व्रत का दूसरा दिन है, थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है सबके साथ, वही मेरे साथ हो गया है। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मुझे लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें।